कुदरती हसन से भरपूर एक घना जंगल था जहाँ दरख्त आसमान से बातें करते थे और हवा में मिट्टी और घास की खुशबू रची रहती थी। इसी जंगल के किनारे एक खामोश वादी में घोड़ों का एक खानदान रहता था। इस खानदान के सरबराह का नाम शहबाज था। वो एक मजबूत, तजर्बाकार और बावकार घोड़ा था जिसकी चाल में एतमाद और आंखों में दानाई झलकती थी। इसकी साथी महक थी जो निहायत नरम दिल, साबिर और मोहब्बत से भरपूर घोड़ी थी। महक की मौजूदगी पूरे खानदान को सुकून देती थी। इनके 2 बच्चे थे, बड़ा बेटा बारान और नन्ही बेटी नन्हा सा फूल जिसका नाम लाली था। बारान जवान हो रहा था, इसके अंदर ताकत भी थी और तजस्सुस भी। वो अक्सर जंगल के गहरे हिस्सों में जाना चाहता, मगर शहबाज हमेशा उसे समझाता, बेटा, ताकत के साथ अक्ल भी जरूरी होती है। लाली सबसे नन्ही थी। इसकी आंखों में मासूमियत थी और कदमों में नरमी। वो माँ के बगैर एक कदम भी नहीं चलती थी। महक हर वक्त उसे अपने करीब रखती, जैसे उसे किसी अनदेखे खतरे का एहसास हो। एक दिन जंगल में खौफ की लहर दौड़ गई। इंसानों ने जंगल के करीब आकर दरख्त काटने शुरू कर दिए। जानवर परेशान थे, परिंदे घबरा कर उड़ रहे थे और खामोश वादी शोर से भर गई थी। इसी अफरा तफरी में बारान अपने तजस्सुस के हाथों वादी से दूर निकल गया। वो आवाजों के पीछे चला गया और ये न समझ सका कि वो खतरे की तरफ बढ़ रहा है। अचानक जमीन इसके नीचे से खिसक गई और वो एक गहरे, कांटों भरे हिस्से में जा गिरा। बारान ने जोर से हनानाया, मगर शोर इतना ज्यादा था कि कोई आवाज सुन न सका। दूसरी तरफ महक ने जब बारान को अपने पास न पाया तो इसका दिल धक से रह गया। उसने शहबाज की तरफ देखा और बगैर कुछ कहे दोनों समझ गए कि कुछ गलत हो गया है। शहबाज ने पूरे जंगल में बारान को तलाश करना शुरू कर दिया। वो हर रास्ता जानता था, हर खुशबू पहचानता था। महक और लाली एक महफूज जगह पर ठहर गई, मगर महक का दिल बेचैन था। वो हर लम्हा आसमान की तरफ देखकर दुआ कर रही थी। कई घंटों के बाद शहबाज को बारान की कमजोर आवाज सुनाई दी। वो कांटों और पत्थरों से गुजरता हुआ इस तक पहुंचा। बारान जख्मी था, इसकी टांग से खून बह रहा था और आंखों में खौफ था। अबू, मुझे लगा मैं वापस नहीं जा पाऊंगा। शहबाज ने नरमी से अपने बेटे का सर सूंघा और बोला, बेटा, बाप की सांस तब तक चलती है जब तक औलाद महफूज ना हो। शहबाज ने अपनी पूरी ताकत लगाकर बारान को सहारा दिया। रास्ता मुश्किल था, मगर वो एक कदम भी पीछे ना हटा। इसके जिस्म पर जख्म आए, मगर दिल में अज़्म था। आखिरकार वो बारान को वादी तक ले आया। महक ने बेटे को देखते ही उसे अपने सीने से लगा लिया। इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। लाली ने अपने नन्हे कदमों से भाई के पास आकर उसके जख्मों को सूंघा, जैसे वो भी अपना प्यार दिखा रही हो। कई दिनों तक शहबाज और महक ने बारान की तीमारदारी की। महक इसे घास अपने मुंह से खुला कर देती और शहबाज रात भर उसके पास खड़ा पहरा देता। इन दिनों बारान ने बहुत कुछ सीखा। इसने जाना कि आजादी खूबसूरत होती है, मगर खानदान की हुदूद हिफाजत होती है। इसने ये भी समझा कि माँ की दुआ और बाप की कुर्बानी सबसे बड़ी ताकत होती है। वक्त गुजरा, बारान ठीक हो गया। वो पहले से ज्यादा समझदार, नरम दिल और जिम्मेदार बन गया। अब वो लाली का खास ख्याल रखता और शहबाज के साथ जंगल की हिफाजत में हाथ बटाता। जंगल के जानवर इस खानदान को एहतराम से देखते। वो कहते, ये सिर्फ घोड़ों का खानदान नहीं, ये मोहब्बत की जिंदा मिसाल है। और जब रात के वक्त चांदनी वादी पर उतरती तो महक अपने बच्चों को अपने करीब सुलाकर आसमान की तरफ देखती और दिल ही दिल में कहती, खुदा का शुक्र है, मेरा खानदान सलामत है। ये कहानी हमें सिखाती है कि खानदान सिर्फ साथ रहने का नाम नहीं, बल्कि एक दूसरे के लिए कुर्बानी देने का नाम है। और माँ बाप की मोहब्बत जंगल हो या दुनिया, हर जगह एक जैसी होती है।